चली गई, ना जाने कैसे कोई खिली, न जाने कैसे प्यार हो, न जाने कब इकरार हो, ये अपनी बात बन गई। दीवाने होके हम मिलने लगे सुनो, जब से जुड़ी है सिलसिले। बच्चे का स्टंट वेरी गुड। हेलो फ्रेंड्स, आज हम मुरादाबाद में हैं और ये मुरादाबाद का एक ऐतिहासिक स्थल, ये वृक्ष जहाँ हमारे त्रिवेदी भाई खड़े हैं, ये बहुत पुराना वृक्ष है जो अपने आप के अंदर ही बहुत सारी खूबियाँ लिए है। इसकी जड़ें भी हम देख सकते हैं कितनी पुरानी है। बाकी त्रिवेदी भाई के साथ हम करेंगे बातें।